نحمده و نصلي على رسوله الكريم. آج ہم ایمان بالملائکہ پڑھیں گے. ایمانیات میں ہم نے پڑھا ہے کہ آمنت باللہ و ملائکته و کتبه و رسوله, تو اللہ پر جو ایمان تھا اس کے بارے میں ہم نے تھوڑی سی باتیں پڑھی ہیں. آج جو دوسری شق ہے اس کی, فرشتوں پر ایمان. ملائکہ کا واحد ملک ہے, ملک نہیں ہے, دھیان کیجئے گا. ان ھذا الا ملک کریم, ملک لام کے اوپر زبر ہے. لفظ ملک الوک سے ماخوذ ہے, الوک سے لیا گیا ہے, جس کا مطلب ہے پیغام پہنچانا. فرشتوں پر ایمان لانا ایمان کے ارکان میں سے ہے, جیسا کہ فرمایا آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل, یعنی سب کے سب, رسول بھی اور اہل ایمان بھی, یہ سب کے سب آمن باللہ, ایمان لا چکے ہیں اللہ پر. وملائکته وکتبه ورسله, فرشتوں پر ایمان اسلامی عقیدہ کا ایک جزو ہے. ہمارا پختہ یقین اور ایمان ہو کہ اللہ تعالیٰ کی یہ عظیم الشان مخلوق اپنا وجود رکھتی ہے, یہ نورانی مخلوق ہے, یہ اللہ کے احکام کی بالکل نافرمانی نہیں کرتے, اور اللہ کی طرف سے دی گئی ذمہ داریوں کو پوری تندہی کے ساتھ سر انجام دے رہے ہیں. نہ یہ اکتاتے ہیں اور نہ یہ تھکتے ہیں, پھر ان کے اعمال بھی نہیں لکھے جاتے, اس لیے کہ وہ خود لکھنے والے ہوتے ہیں. ان کا حساب کتاب کل قیامت کو نہیں ہوگا, اس لیے کہ یہ خود حساب کتاب لے رہے ہیں. ان کے اعمال تولے بھی نہیں جائیں گے, اس لیے کہ ان کے گناہ بھی نہیں. تو یہ ہوتا ہے فرشتہ. تو جو فرشتے کی صفات ہیں وہ بندے میں لگا دیں, یہ بھی درست نہیں ہے. انسان انسان ہے, اللہ کے حکم کا پابند ہونا چاہیے اس کو, لیکن یہ بھی نافرمانی کرتا ہے. اور پھر اللہ نے جو ذمہ داری اس پر عائد کی ہے اس میں پوری تندہی سے یعنی کام نہیں کر رہا, اکتا بھی جاتا ہے, انسان تھکتا بھی ہے, اس کے اعمال لکھے جاتے ہیں. کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید, ہم نے پڑھا ہے کہ انسان زبان سے کوئی لفظ ایسا نہیں ہے جو نکالتا ہو اور فوراً ہی اس کے پاس چوکنے ہمارے لکھنے والے جو ہیں وہ لکھنا لیتے ہوں. مشرکین مکہ فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں قرار دیتے تھے. قرآن نے ایسے فاسد عقائد کی سختی سے تردید کی. اسلام کے مطابق فرشتوں کے وجود پر ایمان تو لازمی ہے, مگر اس طرح کہ اس سے اللہ تعالی کی وحدانیت اور توحید پر کوئی اثر نہ پڑے. فرشتوں کو کس چیز سے اللہ نے بنایا ہے؟ مادہ تخلیق کیا ہے ان کا؟ فرشتے اللہ تعالیٰ کی سب سے زیادہ طاقتور, معصوم اور غیبی مخلوق ہیں, نظر نہ آنے والی, جنہیں انسان عام حالات میں نہیں دیکھ سکتے. ان کی تعداد کا علم صرف اللہ تعالیٰ کو ہے. وما یعلم جنود ربک الا هو, وہی ان کا خالق ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کا بدن لطیف نور کا بنایا, اور ان کو اپنی قدرت اور ارادے سے کائنات کے انتظام اور انسرام کے لیے مقرر فرمایا. یدبر الامر من السماء الى الارض ثم يعرج اليه في يوم كان مقداره الف سنه مما تعدون, تو یہ سارے کام اللہ فرشتوں سے لیتا ہے. ان کے مادہ کے متعلق نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کا ارشاد ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتے نور سے اور جنات کو آگ کے شعلے سے, اور حضرت آدم علیہ السلام کو جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے کھن کھناتی ہوئی مٹی سے اللہ تعالیٰ نے ان کو پیدا کیا ہے. یہ اللہ کی مقرب مخلوق ہے, نہ نکاح کرتی ہے اور نہ ہی ان کی نسل ہے. اللہ تعالیٰ نے انہیں بغیر کسی تناسل کے پیدا کیا ہے. یہ فرشتے آسمان و زمین کے درمیان بغیر کسی رکاوٹ, تصادم اور کشش کے اترتے چڑھتے رہتے ہیں, یعنی ان کے لیے یہ دیواریں, یہ زمین, یہ چھت اور اس کے اندر جانا کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ بغیر کسی رکاوٹ کے ہر جگہ آ جا سکتے ہیں. جبکہ جنوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے ہم نے آسمان میں کچھ برجیں بنا رکھی ہیں, شیطان اگر زیادہ سے زیادہ پہنچتا ہے تو پہلی برج تک پہنچ سکتا ہے, جو اوپر ہیں مختلف درجات یا سٹیجز, وہاں پر یہ نہیں پھڑک سکتے. لیکن فرشتے جو ہیں یہ ہر جگہ آسانی سے آ جا سکتے ہیں, انسان کے وجود میں بھی اندر داخل ہو جاتے ہیں. ظاہر ہے یہی فرشتے ہیں جو روح نکالتے ہیں.
फिर उसके बाद ये भी है कि जमीन हो, कुछ भी हो, उसके अंदर जाना और आराम से निकल के वापस आ जाना उनके लिए कोई मसला नहीं है। एक पत्थर होता है, उसके अंदर अगर छोटी सी मखलूक कीड़ा भी वहां है तो ये फरिश्ते को ही अल्लाह मामूर करता है कि इसको तुम रिस्क पहुंचाओ, जबकि बजाहिर पत्थर को देखें तो उसके अंदर ना कोई शय आ सकती है ना जा सकती है। एक अंडा है, उसके अंदर जो चूजा तैयार हो रहा है वो भी सारा काम फरिश्ते का है जो अल्लाह के हुक्म से कर रहा है। मलाइका की तखलीक इंसान से पहले हुई, इन्हीं को अल्लाह ताला ने इंसान की तखलीक की इत्तला दी थी। वइज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ि खलीफा, फिर अल्लाह ताला ने इनकी खिलकत और जिबिल्लत में ऐसी लताफत पैदा की है कि इंसानी सूरत भी इख्तियार कर सकते हैं। ऐसी इनकी तखलीक की है, इनके वजूद को ऐसा बनाया है कि ये जब चाहें अल्लाह के हुक्म से इंसानी वजूद भी इख्तियार कर लेते हैं, इंसान बन के भी सामने आ सकते हैं, कोई मदद करे और फिर बाद में आदमी उसको ढूंढता रहे तो नजर ना आए कहां गया कोई पता नहीं। मसलन हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के किस्सा में बयान किया गया है कि फअरसलना इलैहा रूहन फतमसल लहा बशरन सविया, तो हमने हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की तरफ अपने रूह यानी फरिश्ते को भेजा, फतमसल लहा जो उनके सामने बन गया नमूदार हुआ, बशरन सविया एक पूरे इंसान की शक्ल में, तो उसने अपने आप को ढाल लिया। इसी तरह हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास भी फरिश्ते इंसानी शक्ल और सूरत में आए थे कि जब वो आए तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने क्या किया कि फौरन ही उनके लिए एक बछड़ा तैयार कराया, पकवा के उनके सामने रखा, तो काला अला ताकुलून, खाते नहीं हो, तो उन्होंने कहा हम इंसान नहीं हैं, हम फरिश्ते हैं। मशहूर हदीस जिब्रील के मुताबिक जिब्राइल अलैहिस्सलाम इंसानी शक्ल में आपके पास आए, सही मुस्लिम में यह हदीस है। इसी तरह आपके पास भी जिब्रील अलैहिस्सलाम दहिया कल्बी की शक्ल में अक्सर वही लेकर आया करते थे। दहिया कल्बी सहाबी रसूल हैं। जब ये इंसानी शक्ल और सूरत में होते हैं तब भी इंसानी खवास और जरूरियात से बेनियाज होते हैं, यानी होता वो फरिश्ता है, उसको इंसानी खवास की जरूरत उस वक्त नहीं होती जब वो इंसानी शक्ल में ढल जाए या अपने आप को ढाल ले, तो इसका मतलब यह है कि अब फरिश्ते के खवास इससे निकल गए, अब इंसानी खवास आ गए। नहीं, होता वो फरिश्ता है, उसके साथ कुछ भी हो जाए वो फरिश्ता ही होगा। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इंसान समझकर उनके खाने पीने का इंतजाम किया और जब खाना सामने रखा तो उन्होंने उसकी तरफ हाथ न बढ़ाया, तो कुरान ने ये अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, फलम्मा रा अहदियहुम ला तसिलु इलैही नकिरहुम, जब खाना सामने रखा और उनके हाथों को देखा कि वो खाने की तरफ नहीं बढ़ रहे तो नकिरहुम, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम इसको अच्छा भी नहीं महसूस किया, वाउजसा मिनहुम खीफा, और अपने दिल में कुछ डर सा महसूस किया कि भाई मेहमान जो आता है उसको जब खाना पेश किया जाता है वो खाना खा लेता है, लेकिन जो खाना ना खाए तो इसका मतलब है कोई जरूर कोई दुश्मनी लेकर आया है। तो इस वजह से हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम डर गए कि कहीं ये दुश्मन तो नहीं है मेरे, तो उन्होंने फिर फौरन कहा ला तौजल, घबराने की जरूरत नहीं है, हम फरिश्ते हैं। फिर इसके बाद चौथी बात, फरिश्तों की क़यामगाह आसमान है, वो अल्लाह के हुक्म से जमीन पर उतरते हैं। वमा नतनज़्ज़लु इल्ला बिअम्रि रब्बिक, हम तेरे रब के हुक्म के बगैर आसमान से नीचे नहीं उतर सकते। तनज़्ज़लु अल-मलाइकतु वर-रूहु फीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र, ये वो चीज है। पांचवी चीज फरिश्तों की जिबिल्ली सिफात में है कि उनके पर हैं, अल्लाह ने उनकी तखलीक ऐसे की है कि उनके पर भी साथ बनाए हैं, परों की तादाद में वो एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। अल्लाह ताला ने खुद फरमाया है अल्हम्दुलिल्लाह फातिर समावाति वल अर्द जाइलिल मलाइका, जाइल माने खालिकिल मलाइका, रुसुलन उली अजनेहतिम मसना व सुलास व रुबा, कुछ फरिश्ते ऐसे हैं जिनके दो पर हैं, कुछ के तीन हैं, कुछ के चार हैं, और आगे कहा यजीदु फिल खल्की मा यशा, और अल्लाह चाहे तो इनकी तखलीक में और भी बढ़ा सकता है। अब्दुल्ला इब्ने मसूद रजी अल्लाह ताला अनु फरमाते हैं कि इन्ना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रा जिब्रीला,
لہو ستو مئتی جناح، کہ نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم نے جبریل علیہ السلام کو دیکھا، ان کے 600 پر تھے، 600 پر. دو مقامات پہ یا دو مواقع پہ نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم نے حضرت جبریل علیہ السلام کو ان کی اصلی شکل میں دیکھا تھا. ایک تو یہ فترہ کے زمانے میں جب آپ پر پہلی وحی اتری اور دوسری نہیں اتر رہی تھی، تو آپ خود کہتے ہیں کہ اتنی مجھے پریشانی ہوئی کہ میرا دل چاہا کہ میں پہاڑ پہ چڑھ کے اپنے آپ کو لڑکا دوں. تو آپ چڑھ ہی رہے تھے تو اتنے میں پیچھے سے آواز آئی، نہیں نہیں نہیں، انت رسول اللہ، تم تو اللہ کے رسول ہو. تو آپ کہتے ہیں میں نے پلٹ کے آسمان کی طرف دیکھا جہاں سے آواز آ رہی تھی، پلٹ کے دیکھا تو مجھے سامنے جبریل علیہ السلام اپنی اصلی شکل میں نظر آئے، اور ان کے تقریباً 600 کے قریب پر تھے. پھر دوسرا ذکر وہ اللہ نے کیا وہاں سورہ نجم میں، جب آپ معراج پہ تشریف لے گئے تھے. وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى، پڑھا نا، وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى، کہ حضرت جبریل علیہ السلام کو اللہ کے رسول نے ایک اور مرتبہ بھی دیکھا. پھر چھٹی بات یہ کہ فرشتوں کی تعداد کا علم اللہ کے سوا کسی کو نہیں ہے، کتنے ہیں کوئی پتہ نہیں، لیکن اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ اطت السما وحق لها ان تط ما فيها موضع اربع اصابع الا وعليه ملك ساجد، کہ آسمان بوجھ سے چرچراتا ہے اور اس کا حق ہے کہ وہ چرچرائے، اس لیے کہ اس پر اتنا بوجھ پڑا ہوا ہے کہ وہ چرچرا رہا ہے، کیونکہ وہاں تو چار انگلی کی جگہ نہیں، مگر فرشتہ وہاں سجدہ میں پڑا ہوا ہے. یعنی یہ سارا آسمان جو ہے اس کو چار انگلی کی جگہ ایسی نہیں ہے جو خالی ہو، وہ چار انگلی کی جگہ پر بھی فرشتہ جو ہے سجدہ میں پڑا ہوا ہے. تو اتنا آسمان بڑا اور اس کے سارے کونے کھدرے میں اور ایک ایک جگہ پر فرشتے سجدہ ریز ہیں، تو اس وجہ سے اتنا بوجھ ہے اس پر کہ آسمان جو ہے وہ چرچرا رہا ہے. تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ کتنے فرشتے ہوں گے. یہ زمین تو آسمان کے مقابل میں کچھ بھی نہیں، کچھ بھی نہیں ہے. پھر اس کے بعد بیت المعمور ہے، اس کے متعلق نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کا ارشاد ہے کہ وہاں ہر روز 70,000 فرشتے نماز پڑھتے ہیں بیت المعمور میں. جس طرح ہمارا یہاں زمین پہ خانہ کعبہ ہے، بیت اللہ ہے، اس طرح فرشتوں کا اوپر بیت اللہ ہے، اس کا نام بیت المعمور ہے. اور بالکل خانہ کعبہ کے بالکل محاذات میں، محاذات کا مطلب برابر میں، بالکل اوپر کر کے، کہ وہاں ہر روز 70,000 فرشتہ نماز پڑھتا ہے. جو ایک دفعہ پڑھ لیتا ہے پھر اس کی دوبارہ وہاں پر قیامت تک باری نہیں آئے گی. تو اس سے اندازہ کیجئے کہ روزانہ اگر 70,000 فرشتہ نماز پڑھے تو جب سے دنیا بنی ہے اس وقت سے لے کر اب تک ایک فرشتے کو جو موقع ملا ہے دوبارہ اس کی باری نہیں آئے گی. اس سے پتا چلتا ہے کتنی بڑی تعداد ہوگی فرشتوں کی. فرشتے اللہ نے بنائے، ان کا کام کیا ہے اور ان کی اقسام کیا ہیں؟ کائنات کے اس نظام میں فرشتے مختلف ذمہ داریاں سر انجام دے رہے ہیں، اور یہ سب کچھ انسان کے لیے ہے. مزے کی بات یہ سب کچھ ہمارے لیے ہے. کچھ فرشتے پہاڑوں پر مقرر ہیں، کچھ بارش پر ہیں. اللہ کے حکم سے وہ بادل کو اٹھاتے ہیں، لے جاتے ہیں، جہاں اللہ کہتا ہے وہاں وہ بارش برسا دیتے ہیں. کچھ رحم مادر پر مقرر ہیں، کچھ انسان پر، کچھ موت کے فرشتے ہیں، اور کچھ قبر میں سوال کرنے پر مامور ہیں، اور کچھ سیاروں کو حرکت دینے والے ہیں، اور کچھ سورج و چاند پر بھی مقرر ہیں، کچھ دوزخ کی آگ پر اور اس کو مزید بھڑکانے پر، اسی طرح جنت پر بھی کچھ فرشتے ہیں. یہ ہیں کچھ فرشتے اور ان کے یہ کام. قرآن و سنت میں ان کی مزید تفاصیل بھی ہمیں ملتی ہیں. مثلا جبریل علیہ السلام جو فرشتوں کے بڑے ہیں، انہیں روح القدس اور روح الامین بھی کہا گیا ہے، قرآن مجید نے ان کو کہا ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کی قوت اور امانت کی تعریف فرمائی ہے کہ بڑے قوت والے ہیں اور بڑے امین ہیں میرے ہاں، کہ انہ لقول رسول کریم، کہ یہ قرآن مجید جو پیامبر لے کے آیا ہے
ये वो पैगंबर है जो कि करीम है, बड़ा मोहतरम है। पहली बात, जी कुवतिन इंद जिल अर्शी मकीन, अर्श मकीन वाले के यहां बड़ी कुवत वाला है। मुताइन, उसका कहा माना जाता है, सम्मा वहां पर यानी फरिश्तों का लीडर है, बड़ा है। अमीन, फिर अमीन भी है। तो इनकी जिम्मेदारी यह है कि वो नबी और रसूल तक अल्लाह का पैगाम पहुंचाते हैं। अल्लाह ताला पैगाम देते हैं जिब्रील अलैहिस्सलाम को कि ये ले जाओ और फलां बंदे को पहुंचा दो और उसको रसूल बना दो या नबी बना दो, क्या हो उसको। ये बंदों और अल्लाह के दरमियान वास्ता होते हैं, एक किस्म का नबी बना के जोड़ देते हैं इंसानों को अल्लाह के साथ। अल्लाह ताला का इरशाद है, वह इन्नहु लतंजील रब्बिल आलमीन नज़ल बिहि रूहुल अमीन अला क़ल्बिका लितकून मिनल मुनज़िरीन बिलिसान अरबी मुबीन। और बिला शुबा ये कुरान परवरदिगार आलम का नाजिल करदा है, इसको तुम्हारे दिल पर रूहुल अमीन ने साफ अरबी जुबान में नाजिल किया है ताकि तुम डराने वालों में से हो जाओ। वाकई मेराज की रिवायात से पता चलता है कि इस अजीम तरीन सफर में जो मक्का मुकर्रमा की मस्जिद हराम से शुरू हुआ और जिसकी आखिरी मंजिल मलय आला में सिदरतुल मुंतहा थी, इस सफर के बड़े हिस्से में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिफाकत का शरफ जिस फरिश्ते को हासिल हुआ वह हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम थे। आपने जिब्रील अलैहिस्सलाम को दो बार उनकी असल शक्ल में देखा है, एक दफा बासत के इब्तदाई दौर में और दूसरी दफा असल शक्ल में मेराज की रात सिदरतुल मुंतहा के पास। ये फरिश्ते हैं जिब्रील अलैहिस्सलाम। फिर दूसरे हैं हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम। मीकाईल अलैहिस्सलाम के जिम्मा बारिश और रोजी पहुंचाने का काम है। इनका भी अल्लाह ताला के यहां बड़ा बुलंद मकाम और मर्तबा है। इस सिलसिले में भी कुरान मजीद ने ऐसी कुछ इशारे दिए हैं कि बारिश में रोक दूं क्या करोगे, पानी तुम्हारा जमीन की गहराई में चला जाए तो कहां से लाओगे। इन असबह माउकुम गौरन फमैयातीकुम बिमाइन मईन। तो ये सारे काम फरिश्तों के जिम्मा है, बारिश का, रोजी पहुंचाने का। इनके साथ बहुत से मददगार फरिश्ते भी हैं, यानी ये पूरी टीम है जो बारिशों और हवाओं को हुक्म इलाही से मुख्तलिफ समतों और मकामात पर ले जाते हैं। फिर हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम हैं, ये तीसरे बड़े फरिश्ते हैं। इसराफील अलैहिस्सलाम की जिम्मेदारी सूर फूंकना है। अल्लाह के हुक्म से ये तीन बार सूर फूकेंगे। आपको देखा, आप बड़े गमगीन थे, बड़े फिक्रमंद थे, तो सहाबा ने कहा अल्लाह के रसूल खैरियत है, तो आपने फरमाया मैं कैसे खुश रह सकता हूं जबकि सींग वाले ने अपना सूर मुंह पे रखा हुआ, अपनी पेशानी को झुकाया हुआ है और कान लगा रखे हैं अल्लाह का हुक्म जो ही आए और मुंतजर है कि कब हुक्म होता है और सूर फूंक दो। वो तो इस बात का मुंतजर है कि अभी आया, अभी आया, अभी हुक्म आया। साहबा ने अर्ज की, हुजूर हमें क्या कहना चाहिए, तो आपने फरमाया यूं कहा करो, हस्बुनल्लाहु व नियमल वकील अलल्लाहि तवक्कलना। यही तीनों फरिश्ते हैं जिन्हें आपने अपनी तहज्जुद की नमाज की दुआ में याद फरमाया है। आप फरमाते थे अल्लाहुम्मा रब्ब जिब्रीला व मीकाईला व इसराफीला फातिर अस्समावाति वल अर्द आलिमल गैब वश्शहादा अंत तहकुम बैन इबादिक फीमा कानू फी यख्तलिफून इहदिनी लिमख्तलिफ फीही मिनल हक बिइज़्निक इन्नक तहदी मन तशाउ इला सिरातिम मुस्तकीम। तो आप फरमाते हैं ए अल्लाह जो जिब्रील का रब है, मीकाईल का और इसराफील का, फिर आगे दुआ है। तो आपने इन तीनों फरिश्तों का जिक्र बतौर खास इसलिए फरमाया कि ये तीनों फरिश्ते हयात यानी जिंदगी के साथ वाबस्ता किए गए हैं। यानी जिब्रील अलैहिस्सलाम वही लाते हैं जो इंसान की रूहानी व कल्बी हयात है, मीकाईल अलैहिस्सलाम बारिश लाते हैं जिससे जमीन को हयात मिलती है, इस पर सब्जा उगता है, हैवानात मजीद पैदा होते हैं, इसराफील अलैहिस्सलाम सूर फूकेंगे जिससे मरे हुओं को दोबारा जिंदगी नसीब होगी। फिर चौथे हैं फरिश्ते इज़राइल अलैहिस्सलाम। मौत यानी रूह कब्ज करने का काम उनके सुपुर्द है,
इनका एक और नाम भी है मलकुल मौत। इरशाद बारी ताला कुल यतवफ्फाकुम मलकुल मौत अल्लज़ी वुक्किला बिकुम, जो तुम्हारे ऊपर मुकर्रर किया गया है। तो ये चार फरिश्ते तो हैं बड़े बड़े। फिर आगे जो फरिश्ते हैं वो कुछ मावन हैं, उनकी अक्साम और हैं। फरिश्ते मौत के मावन जो हैं ये भी कुछ फरिश्ते हैं। ये दो किस्म के हैं, एक रहमत के फरिश्ते हैं और दूसरे अजाब के फरिश्ते। ये दोनों फरिश्ते फरिश्ते अजल के खुसूसी मावनीन हैं। चुनाचे बारी ताला का इरशाद है, हत्ता इदा जा अहदकुमुल मौतु तवफ्फतहु रुसुलुना वहुम ला युफर्रितून। जब तुम में से किसी को मौत आती है तो हमारे फरिश्ते उसकी रूह कब्ज कर लेते हैं। तवफ्फतहु रुसुलुना जमा का सीगा है, हमारे भेजे हुए फरिश्ते जो हैं वो उसकी रूह को कब्ज कर लेते हैं। वहुम ला युफर्रितून, और वो सारे जो हैं वो कोई भी कोताही नहीं करते। कुरान मजीद में मौत के इन फरिश्तों को अन्नाज़ियात और अन्नाशितात भी कहा गया है। वन्नाज़ियात गर्का, जो गर्क हो के अंदर डूब के रूहों को खींचते हैं। वन्नाज़ियात, इसी तरह वन्नाशितात। अन्नाज़ियात से मुराद वो फरिश्ते हैं जो काफिरों की रूहों को इंतहाई सख्ती शिद्दत और अजाब देकर खींचते हैं, जबकि अन्नाशितात से मुराद रहमत के फरिश्ते हैं जो अहले ईमान मुत्तकी लोगों की अरवाह को इंतहाई नरमी और मोहब्बत से खींचते हैं। बहरहाल हदीस में इसकी पूरी तफासील हैं कि जब आते हैं तो वो आके यही कहते हैं, जिसकी रूह कब्ज करनी हो, रहमत के फरिश्ते हों तो वो कहते हैं उखरुज या अय्युहर रूह अत्तय्यिब, ए पाकीजा रूह बाहर निकल आओ। तो हदीस में है कि वो इस तरह निकलते हैं जैसे गिलास पानी से लबालब भरा हुआ हो और उसमें एक कतरा और डाल दिया जाए तो वो टपक के फौरन बाहर निकल आता है। बेनी नेक इंसान की रूह इस तरह बाहर निकल आती है, और जो खुदा न खास्ता बुरा इंसान हो तो उसको आके यही कहते हैं उखरुज या अय्युहर रूह अल खबीस, ओ नापाक रूह बाहर निकल आओ। तो वो जब उसको कहते हैं तो उसकी रूह अंदर भागती है, दौड़ती है, वो आसानी से नहीं निकलना चाहती। तो फिर वो उसको निकालते हैं, और निकालने की मिसाल भी यूं दी गई कि जैसे कांटेदार एक झाड़ी हो, उसके इर्द गिर्द गीली कपास को लपेट दिया जाए और फिर इन कांटों को उससे निकाला जाए। तो जिस तरह वो निकलती हैं बेनी, इसी तरह उसकी रूह निकलती है। रूह लेकर चढ़ने वाले फरिश्ते, ये छठी किस्म फरिश्तों की। अल्लाह के रसूल सल्लम ने फरमाया, मोमिन की रूह जब निकलती है तो दो फरिश्ते उसे लेकर ऊपर चढ़ते हैं। आसमान वाले कहते हैं कि कैसी पाक रूह है जो जमीन की तरफ से आई है, उसकी खुशबू हर तरफ फैल जाती है। अल्लाह तुझ पर और इस बदन पर रहमत नाजिल करे जिसको तू आबाद रखती थी, यानी रूह को मुखातब करके कहते हैं कि जिस बदन को तू आबाद रखती थी अल्लाह उसकी भी हिफाजत करे, रहमत नाजिल करे। इसके बाद परवरदिगार के सामने इसको ले जाया जाता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, इसको आखिर वक्त तक के वास्ते सिदरतुल मुंतहा में ले जाओ। और काफिर की रूह जिस वक्त निकलती है तो आसमान की तरफ जाती है, तो आसमान वाले उसकी बदबू को देख के कहते हैं कैसी खबीस रूह जमीन की तरफ से आई है, और हुक्म होता है कि आखिर वक्त तक के वास्ते इसको सिज्जीन में ले जाओ, अरे बिल्कुल नीचले गड़े में। फिर सातवीं किस्म है फरिश्तों की, वो है मुनकर नकीर। ये मुनकिर नकीर नहीं है, ध्यान कीजिएगा, मुनकर काफ के ऊपर जबर है। मुनकर का मतलब होता है जिसने इनकार किया हुआ हो, और नकीर यानी सख्ती वाले। इसका दूसरा मतलब यह है कि जब ये सवाल करते हैं तो इनके चेहरे पर कोई रहम नहीं आता, हंसी नहीं आती। और नकीर का मतलब है कि एक ही टोन में सबसे सवाल करते हैं, कोई हो एक ही टोन में, यानी ये नहीं देखते कि ये गरीब है, ये अमीर है, ये छोटा है, ये बड़ा है, ये मर्द है, ये औरत है, ना, एक ही लहजे में। वो फरिश्ते जो मरने के बाद आदमी से तीन सवाल करते हैं वो मुनकर नकीर कहलाते हैं। मुनकर नकीर का मतलब है कि उन्होंने इनकार कर दिया है कि वो हंसें, मुस्कराएं या तरस खाएं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब मुर्दे को कब्र में रख दिया जाता है और ऊपर से मट्टी डालकर लोग घरों को लौट जाते हैं तो मुर्दे के पास दो स्याह फाम नीली आंखों वाले फरिश्ते आते हैं, उनमें से एक मुनकर और दूसरे को नकीर कहा जाता है।
वो उसी की जुबान में सवाल करते हैं, जो मुर्दे की जुबान होती है उसी की जुबान में उससे सवाल करते हैं, देख लिए अल्लाह ताला ने क्या बंदोबस्त कर रखा है। पूछते हैं तेरा रब कौन है, मर रब्बुक, यानी मसलन ये सवाल तो होगा, कोई अरब है, आपने तो इसमें अरबी में बात की ना, लेकिन जो उसकी जुबान होगी उससे सवाल करेंगे, ताकि वो ये ना कहे कि मैं अरबी नहीं समझ सकता, जो उसकी जुबान है उसी लहजे में उससे बात करेंगे। कौन सी तेरा रब, मसलन यूं सवाल कर सकते हैं, कौन था तुम्हारा रब, तुम्हारा रब कौन है, तेरा दीन क्या है, तेरा नबी कौन है, तेरा किबला कौन सा है, तेरे भाई कौन है, तेरा इमाम कौन है, तेरा दस्तूर क्या है, तेरे अमाल क्या है, यानी इस किस्म के जो बड़े बड़े सवाल हैं वो तो तीन हैं, लेकिन साथ साथ इस तरह के। जिस मोमिन मुत्तकी को अल्लाह ने तौफीक बख्शी और उसे कौल साबित पर कायम रखा, वो उनसे पूछ लेगा किसने तुम्हें मुझ पर ये इख्तियार दिया है, वो ये सवाल करेगा किसने तुम दोनों को मेरे पास भेजा है। ये सवाल अल्लाह के पसंदीदा उलमा ही कर सकेंगे, क्योंकि जो सवाल वो कर रहे हैं वो जान रहा है कि इसका जवाब मैं दे सकता हूं, तो इसलिए वो पहले ही पूछ। चुनाचे एक फरिश्ता दूसरे से कहेगा ये सच कहता है, हमारी सख्ती से बच गया है, तो मोमिन उन्हें जवाब में कहेगा मेरा रब अल्लाह वाहिद है जिसका कोई शरीक नहीं, इस्लाम मेरा दीन है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे नबी हैं, काबतुल्लाह मेरा किबला है, तमाम मोमिन मेरे भाई हैं, कुरान मेरा कायद और इमाम है, सुन्नत रसूल दस्तूर है, मैंने किताबुल्लाह पढ़ी, मैं उस पर ईमान लाया और उसकी तस्दीक की। मुनकर नकीर ये सुनकर कहते हैं तुमने सच कहा। सही बुखारी में एक रिवायत है कि वो इससे सवाल करते हैं कि अल्लाह के रसूल के मुतालिक तुम क्या कहते हो, मोमिन जवाब देगा मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं, वो दोनों कहेंगे हम जानते थे कि तुम यही कहोगे, फिर उसकी कब्र हर तरफ से 70 हाथ कुशादा कर दी जाती है और क़यामत तक के लिए उसकी कब्र को राहतों और रोशनी से भर दिया जाता है। तब मुर्दा कहेगा मुझे मेरे घर वालों के पास जाने दो ताकि मैं उनको अपनी सरगुजश सुनाऊं, बताऊं कि मेरे साथ क्या हो चुका है, कितने इनामात मिल रहे हैं। वो दोनों कहेंगे नम का नौमतिल आरूस, कि अब सो जाओ, जिस तरह एक दुल्हन सोती है जिसे उसका खामंद ही जगा सकता है, इसी तरह तुम भी क़यामत तक अब आराम करो, और अगर मरने वाला मुनाफिक हो तो वह हर सवाल पे शोर मचाता है और कहता है लोग जो कुछ कहते थे मैं वही करता था। इससे अंदाजा कीजिए, लोग जो कुछ कहते थे मैं वही करता था। हाय मुझे मालूम नहीं, नहीं मालूम तुम्हारे इन सवालों का क्या जवाब है। फरिश्ते कहेंगे हमें इल्म था कि तू यही कहेगा, फिर जमीन से कहा जाएगा कि मिल जा, यानी जहां वो लेटा हुआ है इधर उधर की जमीन को और नीचे और ऊपर की जमीन को कहा जाएगा कि आपस में मिल जाओ, तो जमीन बाहम मिल जाएगी। जमीन के मिलाप के सबब उसकी दाएं पसलियां बाएं पसलियों में पैवस्त हो जाएंगी, यानी ये पसलियां इधर और ये इधर आ जाएंगी, आपस में पैवस्त हो जाएंगी, और ता कयामत उसे यूं ही अजाब होता रहेगा। ये तिर्मिजी, अबू दाऊद, इब्ने माजा और इमाम अहमद की जो मुस्नद है, इन पांच किताबों से ये हदीस कोट की है। फिर हामिलीन अर्श फरिश्ते हैं, ये आठवीं किस्म फरिश्तों की, ये तादाद में चार हैं, क़यामत के दिन इनमें मजीद चार का इजाफा हो जाएगा और इनकी तादाद आठ हो जाएगी। कुरान मजीद में अल्लज़ीन यहमिलून अल-अर्श वमन हौलहु يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ وَيُؤْمِنُونَ بِهِ وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذِينَ آمَنُوا। देखिए ये फरिश्ते भी अहले ईमान के लिए इस वक्त भी दुआ करते हैं, क्योंकि अल्लाह की बड़ाई, उसकी अजमत और उसका अर्श, और फिर अल्लाह के जो फैसले हैं उनके बारे में वो इतने घबरा रहे हैं, अहले ईमान के बारे में बार बार दुआ करते हैं अल्लाह इनके कसूरों को माफ करना। फिर وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ समानिया, उस दिन आठ फरिश्ते तुम्हारे रब के अर्श को अपने ऊपर उठाए हुए होंगे, इसलिए कि अल्लाह ताला क़यामत के दिन अपने अदल और सजा देने में पूरे जलाल पर होंगे। फिर नवी किस्म है फरिश्तों की, रिजवान जन्नत, ये जन्नत के दरबान हैं। इलावाजी जन्नत में मौजूद हूर और गिलमान और जन्नतियों की निगरानी भी इनके जिम्मा है, इनकी तादाद अल्लाह ताला के सिवा किसी को मालूम नहीं।
इरशाद बारी ताला है, वल मलाइकतु यदखुलून अलैहिम मिन कुल्ली बाब, सलामुन अलैकुम बिमा सबरतुम फनिअमा उकबद्दार। और रहमत के फरिश्ते हर एक दरवाजे से उनके पास दाखिल होते हुए आएंगे अहले जन्नत के पास और कहेंगे तुम पर सलामती हो, क्यों? इसलिए कि तुमने सब्र किया, और क्या ही अच्छा आखरत का घर है। फिर दसवीं किस्म है फरिश्तों की, वो हैं जो दोजख के हैं, और उनकी किस्म है दोजख के इंतजाम के लिए जो फरिश्ते मामूर हैं उन पर 19 दारोगे या सरदार हैं। अल्लाह की तरफ से ये दोजखियों को अजाब देने पर मामूर हैं। कुरान मजीद में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, सउस्लीही सकर वमा अदरा कमा सकर ला तुबकी वला तजर लवाहतन लिलबशर अलैहा 19। वमा जालना असहाबन नार इल्ला मलाइकतन वमा जालना इद्दतहुम इल्ला फितनतन लिल्लजीन कफरू, कि इस जहन्नम पर 19 फरिश्ते मुकर्रर हैं और हमने दोजख की निगहबान इन फरिश्तों को बनाया है और इनकी गिनती काफरों की आजमाइश के लिए मुकर्रर कर दी है। एक बताई नहीं, अल्लाह ही बेहतर जानता है। जहन्नम के 19 दारगों में सबसे बड़े जो उनके सरदार हैं उनका नाम मालिक है। कुरान मजीद में अल्लाह फरमाते हैं, वनादौ या मालिकु लियक्ज़ी अलैना रब्बुक, दोजखी पुकार पुकार कर कहेंगे, जो फरिश्ता वहां मुकर्रर होगा उसका नाम मालिक होगा, उसको कहेंगे मालिक तुम्हारा रब जो है हमारा कोई फैसला कर ही दे, हमें मौत ही दे दे, बड़े तंग आ गए, बड़ी अजियतें हो रही हैं। तो बड़े अरसे के बाद वो अगर कोई लफ्ज बोलेगा तो यही कहेगा, काल इन्नकुम माकिसून, तुम यही रहोगे, बस यही वो लफ्ज कहेगा, खामोश हो जाएगा। फिर 11वीं किस्म है किरामन कातिबीन की। इन फरिश्तों का काम यह है कि इंसान जो कुछ करता है ये उसको लिखते हैं। दाएं कांधे पर नेकी और बाएं कांधे पर बदी का इंदिराज करने वाले फरिश्ते मुकर्रर हैं और हर इंसान के अमाल की मुसलसल निगरानी करते हैं और लिखते हैं। وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ। इसी तरह आपने फरमाया, नमाज के अंदर बंदा चूंकि अल्लाह से मुनाजात करता है इसलिए सामने की तरफ या दाएं तरफ न थूके बल्कि बाएं तरफ कदमों के नीचे थूके, अगर उसको थूक आ भी गई है, इसलिए कि दाएं तरफ नेकी का फरिश्ता नेकियां दर्ज करता है। इसी तरह यह भी है, मा यल्फिज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीब, कि इंसान अपने मुंह से कोई लफ्ज फेंकता है कहता है मगर यह कि उस पर बड़े चौकन्ने और होशियार किस्म के फरिश्ते मुकर्रर हैं। यह सूरह काफ की आयत है। फिर 12वीं किस्म जो फरिश्तों की है वो पहरेदार फरिश्ते हैं। इससे मुराद वो फरिश्ते हैं जो अपनी ड्यूटी दिन रात इंसानों की और उनके आमाल की हिफाजत और निगरानी के लिए देते हैं और उनको बहुत सी आफतों और बलाओं से महफूज रखते हैं। चुनाचे बारी ताला का इरशाद है, मिन बैन यदैही व मिन खल्फीही यहफ़ज़ूनहु मिन अम्रिल्लाह, हर शख्स के आगे और पीछे अल्लाह के फरिश्ते हैं जो अल्लाह के हुक्म से उसकी हिफाजत करते हैं। इसलिए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना कि मसलन सूरह हश्र की जो आखिरी 3 आयात हैं अगर कोई उनको पढ़ ले तो अल्लाह की तरफ से 60 से ज्यादा फरिश्ते उसकी हिफाजत पर मामूर हो जाते हैं। इस आयत की तफसीर में हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अनु फरमाते हैं, अल्लाह ने हर इंसान के साथ कुछ फरिश्ते मुकर्रर कर रखे हैं जो दाएं बाएं और आगे पीछे से उनकी हिफाजत करते हैं। यानी इंसान गिरता है उसको चोट नहीं लगती, बच जाता है। इसी तरह कुछ ऊपर से चीज आ रही होती है वहां से निकल जाता है, सामने से कोई चीज आ रही होती है उससे बच जाता है, किसी चीज पर बैठा है वो गिरती नहीं है, टूटती नहीं है। तो ये सारी क्या है, आगे पीछे दाएं बाएं अल्लाह की तरफ से ये मामूर फरिश्ते हैं जो हमारी हिफाजत कर रहे हैं, वरना हकीकत ये पांव तले जमीन भी निकल जाती है कभी कभी, होता है ना, कहता है ना बंदा मेरे पांव तले जमीन निकल गई, तो उस वक्त समझ आती है कि कौन सी चीज है जो बचा रही होती है। फिर इसी तरह हजरत मुजाहिद कहते हैं, अल्लाह के ये फरिश्ते सोते जागते उठते बैठते शरीर इंसानों और कीड़े मकोड़ों से इंसानों की हिफाजत करते हैं। ये इब्ने कसीर ने रिवायत किया है। फरिश्ते इंसान के एक एक लफ्ज और अमल की भी निगरानी करते हैं। मा यल्फिज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीब, ये निगरानी अल्लाह ने इसलिए करवाई है, इसका रिकॉर्ड अल्लाह इसलिए रख रहे हैं कि इंसान के मिजाज का अल्लाह को पता है, जब फंसता है ना तो जान बचाने के लिए झूठ बोलता है,
नहीं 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 मैंने तो नहीं किया, अल्लाह की कसम मैंने तो नहीं किया। तो अल्लाह ताला उस मौके पर कहेंगे अल्यौम नख्तिमु अला अफवाहे, हम मुंहों पर सील कर देंगे, व तुकल्लिमुना अईदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून, फिर इनके हाथ और इनके पांव हमें बोल बोल के बताएंगे कि हमने क्या क्या किया। इंसान उसको मलामत भी करेगा अपने आजा को कि मैं तो तुम्हें बचाने की खातिर झूठ बोल रहा था, तुमने क्या किया? तो वो जवाब यही देंगे अंतकनल्लाहुल्लज़ी अंतका कुल्ल शै, हमें भी उस अल्लाह ने आज बुलवा दिया है जिसने हर चीज को बुलवाने का एक मौका दिया है। फिर किस्म फरिश्तों की, फरिश्ते तकदीर। हजरत अनस इब्ने मालिक बयान फरमाते हैं अल्लाह ताला ने रहम पर जिस फरिश्ता को मुकर्रर कर रखा है वो अर्ज करता है परवरदिगार नुतफा बनाओ, परवरदिगार बस्ता खून बनाओ यानी बंधा हुआ, परवरदिगार लोथड़ा बनाओ। उसके बाद जब अल्लाह ताला उसकी बनावट मुकम्मल करना चाहता है तो फरिश्ता अर्ज करता है परवरदिगार ये लड़का है या लड़की, ये नेक बख्त है या बदबख्त, इसका रिस्क क्या है, उम्र क्या है, इस तरह ये सब बातें मां के पेट के अंदर लिख दी जाती हैं। फिर किस्म जो फरिश्तों की है वो पहाड़ों के निगरान फरिश्ते हैं। इन फरिश्तों के जिम्मा पहाड़ों की निगरानी है। रसूल सल्लम का इरशाद है पहाड़ों के फरिश्तों ने हाजिर होकर सलाम अर्ज किया और कहा ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर इरशाद हो तो ताइफ की ये दो जो पहाड़ियां हैं इनकी चोटियों को मिलाकर इन गुस्ताखों को चिकनाचूर कर दूं। तो ये भी पहाड़ों पर मुकर्रर फरिश्ते हैं। फिर 15वीं किस्म है गश्त करने वाले फरिश्ते। बाज फरिश्ते जमीन में गश्त करते हैं, अहले जिक्र की मजलिस को घेर लेते हैं और जो कोई दुनिया के गोशे में दरूद व सलाम भेजता है उसका हदिया आलम बरजख में जाकर दरबार रिसालत में पहुंचाते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ताला के कुछ फरिश्ते जमीन में गश्त करते हैं और मेरी उम्मत का सलाम मुझ तक पहुंचाते हैं। अब ये मजलिसें जब इस किस्म की होती हैं तो इसके बारे में बहुत सी हदीसें हैं जिसमें अल्लाह के रसूल फरमाते हैं तंजिलु अलैहिमुर रहमा, ऐसी मजलिस पर रहमत नाजिल होती है यानी फरिश्ते आ दाखिल होते हैं। इसी तरह इंसान अपने घर में रात के वक्त अगर इबादत कर रहा हो तो फिर भी गश्त करने वाले फरिश्ते वहां आ मौजूद होते हैं, उसके घर में ही वो रहमत नाजिल होना शुरू हो जाती है। फिर 16वीं किस्म फरिश्तों की, दुआ करने वाले फरिश्ते। कुछ फरिश्तों का काम यह है कि जब एक मोमिन दूसरे मोमिन की गैर मौजूदगी में उसके लिए दुआ करता है तो वो फरिश्ता कहता है खुदाया कबूल फरमा और दुआ करने वाले को भी वही मरहमत फरमा, अल्लाहुम्मा आमीन वला का मिस्लुहू। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुसलमानों की दुआ अपने भाई के लिए उसकी पसे पुश्त कबूल की जाती है, यानी उसके पीछे अगर दुआ करे वो कबूल करता है अल्लाह। जब कोई मुसलमान अपने भाई के लिए दुआ करता है तो वो मौक्कल फरिश्ता जो उसके सर के पास खड़ा होता है आमीन कहता है और कहता है तेरे लिए भी इतना ही है। इसी तरह वो भी देखिए हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु को जब कोई शख्स गाली दे रहा था और ये बड़े हौसले से सुनते रहे, नबी अलैहिस्सलाम भी तशरीफ लाए तो ये हौसले से सुनते रहे सुनते रहे सुनते रहे। जब हद हो गई तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उसको जवाब दिया तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको छोड़ के चले आए। तो ये पीछे आए कहने लगे अल्लाह के रसूल जब तक वो मुझे गाली देता रहा आप खड़े रहे और जब मैंने उसको जवाब दिया तो आप मुझे छोड़ के चले आए क्यों? तो आपने फरमाया तुम्हारी तरफ से एक फरिश्ता मामूर था जो उसे जवाब दे रहा था लेकिन जब तुमने गाली दी तो वो चला गया। तो मैंने कहा मुझे भी कोई जरूरत नहीं मैं खड़ा हूं। तो ये हैं दुआ करने वाले फरिश्ते भी हैं। तो ये हैं फरिश्ते और उनकी अकसाम। अब फरिश्तों की कुछ सिफात भी हैं। कुरान मजीद व सुन्नत नबविया से फरिश्तों के कामों के साथ साथ उनकी बहुत सी खवास और सिफात भी बताई गई हैं। अब देखिए ना अगर हम फरिश्तों को ना माने तो ये सारे काम जो कुरान मजीद में अल्लाह ने बताए ये फरिश्ते करते हैं तो ये फिर ख्याल ये आता है कि फिर ये सारे काम कैसे चल रहे हैं, खुद ब खुद हो रहे हैं? नहीं, अल्लाह ताला ये सारे काम करवा रहा है। इसलिए कायनात के इस काम में इंसान का कोई अमल दखल नहीं है। अगर इंसान को इख्तियार दिया जाता तो मालूम नहीं इंसान क्या कुछ कर डालता। इसलिए उनको अल्लाह ताला ने ऐसे बनाया है कि ला यासून अल्लाह मा अमरहुम व यफालून मा युमरून, कि अल्लाह उनको जो हुक्म देता है वो उसकी नाफरमानी नहीं करते।
وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ, اور جو بھی حکم دیے جاتے ہیں کرتے وہی ہیں بس. تو یہ وہ چیز ہے جس کی وجہ سے اس کائنات کا نظام چل رہا ہے, اور اسی نظام کو اللہ نے ایک سبق بنا کے انسان کے سامنے پیش کیا ہے کہ جو انسان کی قدرت اور اختیار میں نظام نہیں ہے, کم از کم انسان اس کو دیکھ لے, اس کو ایک چیز وہاں نظر آئے گی, اور وہ ہے کیا؟ سبمیشن اور اطاعت, فرما بردار ہونا. لیکن انسان اگر فرما برداری نہیں کرے گا تو اپنے آپ پر کلہاڑی مارے گا, اپنا ہی نقصان کرے گا. یہ اصل چیز ہے جو کہ بتائی گئی ہے. تو ان صفات کا ذکر قرآن مجید میں اور سنت نبوی میں ہمیں کہیں کہیں ملتا ہے. مثلا حیا کے بارے میں آتا ہے کہ شرم و حیا اس مخلوق کا امتیاز ہے, اس کا اظہار فرشتے اس طرح کرتے ہیں جس طرح اظہار کی اللہ تعالیٰ نے انہیں توفیق بخشی ہوتی ہے. حضرت عثمان کے اندر حیا کا بے پناہ مادہ تھا, بے پناہ مادہ تھا, لیکن نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ان کی ایک صفت بیان کرتے ہوئے یوں ارشاد فرمایا تھا کہ میں ایسے شخص سے کیوں نہ شرم کروں جس سے فرشتے بھی شرماتے ہیں. یعنی یہ اس طرح ہوا کہ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم اور میں ہم گھر میں بیٹھے ہیں, آپ چارپائی پہ لیٹے ہوئے ہیں اور آپ نے پنڈلی کو اپنے دوسرے گھٹنے پہ یوں رکھا ہوا ہے اور آپ کی پنڈلی ننگی تھی. کہ اتنے میں دروازہ کھٹکھٹا, پوچھا کون؟ کہنے والے نے کہا میں ابو بکر صدیق ہوں. آپ نے فرمایا اندر آ جاؤ. تو حضرت عائشہ بیٹھی ہیں, آئے کام کر کے چلے گئے, اللہ کے رسول لیٹے رہے. پھر بعد میں حضرت عمر آئے, وہ بھی اپنا کام کر کے چلے گئے, اللہ کے رسول اسی حالت میں لیٹے رہے, آپ کی پنڈلی ننگی رہی. اور جب تیسرے بندے نے دروازہ کھٹکھٹایا, پوچھا کون؟ کہا عثمان. تو نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم اس وقت اٹھتے ہیں, بیٹھ جاتے ہیں اور اپنی پنڈلی کو باقاعدہ کور کرتے ہیں. جب وہ کام کر کے چلے گئے تو حضرت عائشہ نے اس چیز کو نوٹ کیا کہ کیا چیز تھی. تو کہنے لگی اللہ کے رسول میرے بابا آئے, آپ لیٹے رہے, پنڈلی بھی آپ کی ننگی رہی. چچا عمر آئے تو پنڈلی آپ کی ننگی رہے, آپ لیٹے رہے. لیکن حضرت عثمان آئے ہیں تو آپ نہ صرف اٹھ کے بیٹھے ہیں بلکہ آپ نے پنڈلی کو بھی کور کر لیا. تو اس موقع پہ آپ فرماتے ہیں یہ جملہ کہ عائشہ میں ایسے شخص سے شرم نہ کروں جس سے اللہ کے فرشتے بھی حیا کرتے. تو اس لیے عثمانی حیا جو ہے یہ واقعی مثال ہے. پھر دوسری بات یہ کہ احساس اذیت, فرشتوں کو بھی اذیت کا احساس ہوتا ہے. جن چیزوں سے انسانوں کو تکلیف ہوتی ہے ان سے فرشتوں کو بھی ہوتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کوئی شخص پیاز, لہسن اور گندنا کھا کر اگر ہماری مسجد میں آئے, یعنی کچا, تو اس سے نہ صرف ہمیں تکلیف ہوتی ہے بلکہ فرشتوں کو بھی. اس لیے آپ فرماتے ہیں ایسی چیزیں کھا کے مسجد میں نہ آئے کوئی, کیونکہ جس چیز سے آدمیوں کو اذیت ہوتی ہے اس سے فرشتوں کو بھی اذیت ہوتی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یعنی مسجد کے لیے بندہ جائے یا گھر میں نماز پڑھ رہی ہے, کوئی خاتون پڑھتی ہے, تو یہ کچا پیاز, کچا لہسن کھا کے نماز نہ پڑھے, اس سے جو سمیل آئے گی اس سے جہاں انسانوں کو اذیت ہوتی ہے وہاں فرشتوں کو بھی ہوتی ہے. پھر اسی طرح یہ بھی ہے کہ جب یہ چیزیں اذیت دیتی ہیں تو اور بھی آج کل کی نئی نئی چیزیں آ گئی ہیں, تمباکو ہے, سگریٹ ہے, اس کی بدبو. لوگ مسجد میں آنے سے پہلے سگریٹ پیتے ہیں, پھر وضو کرتے ہیں, پھر مسجد آ جاتے ہیں. اب وہ ساتھ کھڑے ہوتے ہیں تو اتنی اسمیل ہوتی ہے, بڑی تکلیف ہوتی ہے. اب کیا کہیں, سمجھ نہیں ہے ان کو. پھر اسی طرح آپ نے یہ بھی فرمایا جس گھر میں کتا یا تصویر ہو فرشتے اس گھر میں داخل نہیں ہوا کرتے. فرشتوں کا ان گھروں میں نہ جانا ان مکروہ چیزوں سے انہیں کراہت اور اذیت پہنچانے کی دلیل ہے. یعنی ایسی ناپسندیدہ چیز سے فرشتوں کو تکلیف ہوتی ہے, اس لیے وہ اس گھر میں نہیں جاتے. پھر تیسری بات ان میں یہ ہے کہ وہ اللہ کی بندگی کرتے ہیں, اللہ کی اطاعت کرتے ہیں, اس کی بندگی ان کا مشغلہ ہے اور اس کی حمد و ثنا ان کا وظیفہ. اللہ تعالیٰ کا خود ارشاد ہے یسبحون اللیل والنہار لا یفترون. قرآن مجید میں ہی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ آسمان اور زمین میں جتنے جاندار ہیں سب اسی کو سجدہ کرتے ہیں اور فرشتے بھی, اور وہ ذرا تکبر نہیں کرتے. سورۃ الانبیاء میں فرمایا وہم من خشیتہ مشفقون, کہ وہ اللہ کے ہیبت سے ڈرتے ہیں. پھر چوتھی چیز نافرمانی سے اجتناب. فرشتے اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے, وہ لمحہ بھر کے لیے اپنے کاموں سے غافل نہیں رہتے. لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون.
फिर पांचवी चीज, खासान खुदा से मोहब्बत भी करते हैं, जो अल्लाह के खास लोग हैं, नेक लोग हैं, उनसे वो भी मोहब्बत करते हैं। फरिश्ते मोहब्बत भी करते हैं और इसका इजहार भी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अल्लाह ताला किसी बंदे से मोहब्बत फरमाता है तो जिब्रील को हुक्म होता है, मैं फलां बंदे से मोहब्बत करता हूं, तुम भी उससे मोहब्बत करो। जिब्राइल अलैहिस्सलाम उससे मोहब्बत करते हैं। फिर जिब्राइल अलैहिस्सलाम अहले आसमान को पुकार कर कहते हैं, बारी ताला फलां बंदे को महबूब रखता है, लिहाजा तुम भी उससे मोहब्बत करो। चुनाचे आसमान वाले भी उससे मोहब्बत करने लगते हैं। फिर जमीन पर भी उसको कबूल आम हासिल हो जाता है। फिर छठी बात के दुआ और बददुआ करते हैं। फरिश्ते अल्लाह ताला से नेक बंदों के लिए दुआ करते हैं, उनकी एक दुआ यह है, रब्बना वसअत कुल शय रहमतन व इल्मा फगफिर लिल्लजीन ताबू वत्तबऊ सबीलका वकिहिम अज़ाबल जहीम। ऐ हमारे रब, तेरी रहमत और तेरा इल्म हर चीज का इहाता किए हुए है, तो जिन लोगों ने तौबा की और तेरे रास्ते पर चले उनको बख्श दे और उनको दोजख के अजाब से बचा ले। और जिन पर अल्लाह की लानत होती है, फरिश्ते भी उनके लिए लानत करते हैं, इन्नल्लज़ीन कफरू व मातू व हुम कुफ्फार उलाइका अलैहिम लानतुल्लाहि वल मलाइकति वन नासि अजमईन। जो लोग फौत होते हैं इस हालत में कि वो काफिर हों, तो ऐसे लोगों पर अल्लाह की लानत, फरिश्तों की और तमाम लोगों की लानत पड़ती है। तो ये उनकी कुछ सिफात हैं। हम अगर इन फरिश्तों पर ईमान लाएं तो इसका फायदा क्या होगा? पहली बात यह है कि फरिश्तों पर ईमान लाने से अल्लाह ताला की अजमत का शऊर बढ़ता है और अल्लाह की रहमत का एहसास होता है। अल्लाह बड़ी अजीम जात है जिसने अपने इन कामों को चलाने के लिए ऐसे लश्कर बना रखे हैं जो अनदेखे तो हैं लेकिन काम कर रहे हैं। उसने मोमिनों के लिए दुआ और इस्तिग़फ़ार करने और मोमिनों को मुमकिन हद तक गुनाहों से महफूज रखने के लिए फरिश्तों को मामूर कर रखा है। दूसरी बात, उन्हीं की मौजूदगी की वजह से इंसान को यह बात याद रहती है कि मेरा कौल व फेल लिखा जा रहा है। अगर ये एहसास रहे कि मुझ पर दो फरिश्ते मुकर्रर हैं, तो वो कभी भी कोई गलती ना करे, कि पूरी एक वीडियो फिल्म तैयार हो रही है। तीसरी बात कि फरिश्ते जिहाद में जुर्रत और शजाअत का सबब बनते हैं, क्योंकि मुसलमानों को मैदान जिहाद में हर वक्त यह तसव्वुर रहता है कि अल्लाह के हुक्म से फरिश्ते मुजाहिदीन की मदद कर रहे हैं, जैसे बदर में और ओहद में अल्लाह ताला ने फरिश्ते उतार के मदद की थी। चौथा फायदा यह होता है कि मोमिन इनकी वजह से जन्नत में ले जाने वाले काम करता है, ताकि वह इन लोगों में शामिल हो जिनको फरिश्ते सलाम करेंगे, और जहन्नम में ले जाने वाले अफाल से बचता है, ताकि इन लोगों में शामिल न हो जिनको फरिश्ते डांटेंगे। और पांचवीं और आखिरी बात कि मोमिन इनकी इताअत शियारी को देखकर खुद भी सोचता है कि अल्लाह की मखलूक अगर अल्लाह की इताअत करती है तो मैं पीछे क्यों रहूं, तो इसलिए वो इताअत शियार बनता है और गुनाहों से बचने वाला भी बन जाता है। तो यह है ईमान बिल मलाइका। तो इंशाअल्लाह बाकी कल हम पढ़ेंगे। अस्सलामु अलैकुम।